बी स्क्वायर इज इक्वल्स टू ब्रैकेट ए प्लस बी। ये क्या हो रहा है, बार बार खांसी क्यों आ रही है? बस एंजल, अब तू नहीं खांस सकती, तेरी लिमिट पूरी हो गई है। अगर अब तूने खांसा तो सब तेरी तरफ देखेंगे। नहीं नहीं नहीं, जल्दी से पानी पी लेती हूँ, खांसी नहीं आएगी। हाँ, अब खांसी नहीं आएगी। चलो अब लिखती हूँ। ये क्या हो रहा है, अब तो मैंने पानी भी पी लिया। नहीं नहीं एंजल, तू नहीं खांस सकती है। नहीं नहीं नहीं, कंट्रोल कर, बिल्कुल नहीं खांसना है। कंट्रोल कर, कंट्रोल कंट्रोल।